दोस्तों ओन मोबी टेक्नो आज मैं आपको दिखाऊंगा हमारे दुकान का टूर। मैंने इसको डबल साइड टेप से चिपका दिया अच्छी तरह। ये इसमें आप पहले क्या होता था, इधर इधर ये सब सारे चिपके हुए होते थे, इस साइड पे चिपके हुए होते थे, इस साइड पे चिपका के जो दिख रहे हैं आपको, इस साइड पे तो गंदा दिखता था, इसलिए मैंने ये पूरा नोटिस बोर्ड खुद से ही बनाया है। इसके बाद आप इसमें चिपका के मिनिमम 30 रुपये 40 रुपये खर्चा पड़ता है ये बोर्ड बनाने में। ये हेडफोन्स अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं, नया दुकान है, आप ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकते, तो आप ये प्लाई सिर्फ सिंगल प्लाई का बना सकते हैं। ज़्यादा खर्चा आता नहीं है। बस ये जो कट्टे अगर आप फर्नीचर बना रहे हो उसमें से बचे हुए टुकड़े से आप ऐसा बना सकते हैं। ये मैं यहाँ पे एडिटिंग करता हूँ जब मिलता है तो। छः इंच तक का बनाने से आपका ठीक रहता है। आगे का जो लंबाई है वो 6 इंच है। 6 इंच में सारे मोबाइल आ जाते हैं मैक्सिमम। जो बड़े, आप 8 इंच भी रख सकते हैं। जो बड़े बड़े मोबाइल है उनको घुमा के रखना पड़ता है, वो इस तरह फिट नहीं होता है। आपको दिखा दूँ, ये इस तरह नहीं आते हैं, इस तरह आप नहीं रख सकते हैं। ये थोड़ा 8 इंच या 9 इंच के रहते तो ठीक रहते। आप चाहे तो अगर सीसीटीवी आपका में नहीं है तो आप ऐसा एक स्टैंड ले सकते हैं और उस पर अपना मोबाइल, जिसमें कैमरा काम करता हो, ज़्यादा वर्क ना हो, उसका ज़्यादा चलता ना हो कोई भी, इसमें सिर्फ कैमरा यूज होता है और एलसीडी इसका आधा फूटा हुआ है इसलिए चलता है। बहुत सारे रखा हुआ मैंने। ये हुआ रिपेयरिंग का सेक्शन एलसीडी का फोल्डर। ये मेरा दुकान का ये तीसरा साल का तीसरा अपडेट। रिसेंटली पेंट उन करवाया है।
या मोबाइल शॉप के बारे में कुछ पूछना हो तो कमेंट में बता सकते हैं। मैं आपको वो जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, वीडियो यूजफुल लगे तो शेयर करें, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मोबाइल शॉप की कंप्लीट गाइड देता हूँ।